मैंने होम बटन नहीं चल रहा। ये पूरी आपको बिल्डिंग दिख रही है ना, आसपास जितनी बिल्डिंग है ये सब मार्केट है। इस मार्केट के अंदर आईफोन अलग अलग पार्ट्स लेके एक साथ चिपकाते हैं। उसमें आप बोलो यूएसबी लगा दो, इसमें ये लगा दो, इसमें ऐसा कर दो। हर फ्लोर पे अलग अलग कंपोनेंट्स मिल रहे हैं। एक बंदा ऊपर से उठाता है, नीचे से उठाता है, आईफोन बनाता है। काफी ज्यादा डरा भी हूँ, काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ, देखते हैं इधर। भाई तो जन्नत आ गए। और ये तो भाई पूरा फ्लोर आप देख